क्या आपको पता है दुनिया की सबसे छोटी पक्षी का नाम? और उनसे जुड़ा कुछ फैक्ट भी हम बताएंगे आपको आज। दुनिया की सबसे छोटी पक्षी का नाम हमिंग बर्ड है। ये चिड़िया क्यूबा देश में पाई जाती है। हमिंग बर्ड इतनी छोटी होती है जिसका वजन लगभग 2 ग्राम से भी कम होता है। अभी तक मिली सबसे छोटी हमिंग बर्ड 1.5 ग्राम की थी, जिसकी लंबाई 5.5 सेंटीमीटर थी। नर पक्षी की अपेक्षा में मादा पक्षी ज्यादा लंबी और वजन में ज्यादा होती है। हमिंग बर्ड के अंडे का साइज लगभग कॉफी बीन्स के बराबर होता है। और सबसे कमाल की बात तो यह है, ये इकलौती ऐसी पक्षी है जो आगे से पीछे की तरफ उड़ती है ना कमाल की बात। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें और सब्सक्राइब तो जरूर करें मेरे भाइयों, क्योंकि आपके कारण ही हमें मोटिवेशन मिलता है ऐसे ही वीडियोस बनाने का। थैंक्स फॉर वॉचिंग।